સુરતમાં નવજાત બાળકે ત્યાંથી દેવામાં આવી સુરતમાં નવજાત બાળકે ત્યાંથી દેવાનો કિસ્સો સામે આવ્યો સુરતના પાંડેસરા સ્થિત ખાડી નજીકનો આ બનાવ છે પક્ષીઓનો જમાવડો થતા મહિલાઓ દોડધામ કરી સ્થાનિક મહિલાઓ બાળકી લઈ સિવિલ હોસ્પિટલ ખાતે પહોંચી ફરજ પર હાજર તબીબોએ બાળકીને મૃત જાહેર કરી બાળકી લાવારી કચરામાં કોણ ક્યારે મૂકી ગયું હશે તે તપાસનો વિષય છે સ્ટોરી રિપોર્ટ બાય સુરતથી સતીશ કુંભાણી સાથે કેમેરામેન ચિંતન ગશેરા वहाँ पे हम सुबह सो के उठे तो कवे लोग वो एक बच्ची थी आज ही नौशी बच्चा का जन्म हुआ है कभी हुआ होगा रात को तो हम उठे तो सब बच्चे लोग बोले आंटी देखो ये क्या है इधर तो हम खाना बनाने जा रहे थे फिर वहां से गए देखे तो बच्ची थी उसका जान चल रही थी से तो हम तुरंत हमारी बहन को बुलाए कि चलो जल्दी इसके लिए कुछ करते हैं पुलिस को खबर किए तो पुलिस ने बोले कि सिविल की गाड़ी जल्दी बुला लीजिए फिर हम लोग लेकर के सिविल आ रहे थे अभी सिविल में आए हुए है और बच्ची का जान नहीं है ये बच्ची की आपको कब पता चला और सुबह में है लड़की? लड़की है लड़की हाँ लड़की लड़की ये अपेक्षा नगर में है पाँच सौ पंचानवे प्लाट नंबर है उसके सामने खाड़ी है हमारा घर भी खाड़ी के पास है मैदान में वहीं पे वो बच्ची मिली है बहुत सारे कौे लोग भी लगे हुए थे वहाँ पे कैसे पता नाम क्या सरोज सिंह हमको सुधा ने फोन किया बोले ऐसे ऐसा बात है तो मैं हाँ, तो मैं तुरंत तुरंत आई सौ नंबर डाय सौ नंबर वाले ने बोला एक सौ आठ बुलाया हमने एक सौ आठ बुलाया तो उसने आया मैडम ने चेक किया सास भी चल रहे थे लेके आए उसका नारा उरा काटे उसके बाद फिर हम लोग सिे क्या डेट हो गई क्या अभी डेट हो गई क्या लगता है ऐसी कोई कुछ कोई देख के चला जाता है तो क्या मैं तो यही बोलूंगी उसको मिले उसको पहले मारे और चेहरा काला करके पूरा रोड घुमाए मैं ये चाहती हूँ सी सी टीवी लगे ले? अब तो तो देख के मालूम पड़ेगा जाके देखूंगी लगी लगे क्या लगता है कि कितने दिन पहले का ये अभी लगभग पाँच बजे का लगभग लग रहा है क्यूँकी सुबह सुबह है सात चल रही थी उसका मतलब पाँच बजे का बात होगा पाँच

અને તમામ ઇલેક્ટ્રોનિક્સ એમ્પ્લાયસીસ